दुनिया में सब कुछ डुप्लीकेट चलता है, ओरिजिनल कुछ भी नहीं। झूठ नहीं बोल रही हूँ, सच कह रही हूँ। अब मुझे ही ले लीजिए, आप मेरी लिपसिन वीडियो को भर भर कर प्यार देते हैं और जब मैं अपनी वॉइस में कुछ भी बोलती हूँ तो आप उसे स्किप कर देते हैं। ऐसा सिर्फ ये मैं नहीं कह रही, मैंने बहुत सारे लोगों की प्रोफाइल देखी है, तब कह रही हूँ।